जानम तुम हो अब तो क्या गम, महक उठा है आलम तेरी जुल्फों के खुल के बिखरने से। मैं लिखता हूँ सब तेरे लिए लेकिन डरता हूँ तेरे आगे पढ़ने से। मैं लिखूं आफताब के उभरने पे, या लिखूं उस चांदनी के मरने पे, या लिखूं तेरी नजरों के जादू पे, या लिखूं उनके शर्मा के झुकने पे, या लिखूं उन पहाड़ों के बारे अब जिनके किनारे हम सड़कें बनाकर तो कहने को घर जा रहे हैं। सफर में ही तो सारे मंजर आने हैं, तुझसे मिलने के तो 100 बहाने हैं। आंसू लहू हमने सब बहा लिया, तुमने मुझे